और ब्रांड न्यू आईफोन 14 प्रो मैक्स डीप पर्पल कलर यार, जो मेरा फेवरेट था ना, वही हमारे पास में है फिलहाल। और क्या कमाल लग रहा है ये। खैर, इसके नीचे अगर हम देखते हैं तो हर बार की तरह डिजाइन्ड बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया, और इसके अंदर हमारे पास में है एक सिम ट्रे टूल, साथ में अगर कुछ पढ़ना हो तो छोटी छोटी मगर मोटी बातें, और फिर है ये दोस्तों को जलाने के लिए, एप्पल के लिए अपना प्यार दिखाने के लिए, जगह जगह चिपकाने के लिए ब्रांड न्यू एप्पल स्टिकर। नीचे है हमारे पास में ये एक USB-C टू लाइटनिंग केबल। और अब करते हैं सबसे अच्छा काम, जल्दी इसको हटाते हैं। आईफोन 14 प्रो मैक्स।